my thoughts on human rights and fundamental duties. Now, thank you for being with us. Thank you. So when we talk about the fundamental duties and human rights, these two are different. Human rights, we can see in the international perspective, while fundamental duties, we can see within the national perspective, that is the Constitution of India, which is the supreme law of the land. So first of all, as told that today is the third day of your program. This is faculty induction program. And I suppose that this program is arranged because of the mandate of the University Grants Commission for the new faculty members. And that besides teaching, besides learning, besides research and other pedagogical professional development, the teachers should also be aware of the values and ethics. And those values and ethics may be related to your environmental consciousness, that may be related to the things which are happening in the society, because we are a plural country. We are a country where there is different type of the diversities. And you are also belonging to different fields. I know it very well. So I'm not going into detail as to what are the different articles and what are the different provisions at the international level or at national level. And as I was earlier told also that it is to be in bilingual, ye pure ka pura English mein nahi hona chahiye, Hindi bhi bolni chahiye. So whenever you think that if you are not following me, if something is not understood, then please stop me then and there. Then I will try to make that understand to you in some other words also. So because of this program of the UGC, we are here. And first of all, because I'll be talking on the international perspective, that is of the human rights. So first, we should know that what do we mean by the rights? Rights ka matlab kya hai? Adhikar hai kya? So in simple words, a right is any action of a person for which the law permits. Aisa koi kaam jisko ki law permit karta hai aur jisko aap kar sakte hain, that may be your right. But all the rights cannot be termed as legal rights, because there are different types of the rights. Legal right is an interest which is accepted and protected by law. Ki law ko के द्वारा उस राइट को जहां प्रोटेक्शन मिला है, सुरक्षा मिली है, या उसके द्वारा स्वीकार किया गया है या उसके द्वारा सैंक्शन किया गया है, वो अधिकार एक लीगल राइट है. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ द राइट्स आल्सो, बिकॉज़ टुडे आई हैव टू स्पीक ऑन द ह्यूमन राइट्स एंड आई एम टॉकिंग ऑफ द लीगल राइट्स. सो दीस टू आर डिफरेंट. सो अदर टाइप्स ऑफ द राइट्स आर आल्सो इन एग्जिस्टिंग इन द एग्जिस्टिंग इन द सोसाइटी. दोज आर यू नो द फंडामेंटल राइट्स. Fundamental rights are those rights which are in the Constitution of India, that is the supreme law of the land, on the basis of which we are also enjoying each and every right. So very recently and today in Lucknow, I have used my that right, which is right to vote. So civil rights are there, moral rights are there, ethical rights are there, natural rights are there. So different types of the rights are there. And these all rights may be either negative rights, they may be the positive rights, they may be termed as perfect rights and imperfect rights. For example, agar main keh rahi hu ki perfect right hai ya imperfect right hai. So perfect rights are those rights which give you the right to move to the court of law for the violation of any of your rights. And imperfect rights are such that if you have some right, but the time is barred for that right, or for example, if you say that you have some time-bound claims, आपने किसी को कोई ऋण दिया, उसका समय निकल गया, या कोई ऐसी चीज जिसका कि समय निकल गया, क्योंकि law जो है वो indefinite तो नहीं चलता है, उसमें भी कुछ limitations होती हैं, उसको कहते हैं कि अगर कोई right आपका accrue हो रहा है, तो उसके लिए 2 साल, 3 साल, 8 साल, जो भी एक टाइम लिमिट है लिमिटेशन एक्ट के, उसके द्वारा यू कैन मूव टू द कोर्ट. सो दैट इज द टाइम पीरियड. सो देयर मे बी परफेक्ट एंड इम्परफेक्ट राइट्स. देयर मे बी द राइट्स व्हिच आर सेड टू बी राइट इन रेम एंड राइट इन पर्सोना.
जो राइट इन रैम है वो सोसाइटल राइट्स हैं. फॉर एग्जांपल अगर हम एनवायरमेंट की बात करें, अगर हम किसी तरीके से कम्युनिटी राइट्स की बात करें, ग्रुप राइट्स की बात करें, तो वो सबके लिए है. एंड राइट इन पर्सोना जो हमारे पर्सनल राइट्स हैं, सो दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द फॉर्म ऑफ द राइट्स. देन वेस्टेड एंड कंटिंजेंट राइट्स में भी दे आर. सो सम ऑफ द राइट्स विच आर वेस्टेड इन यू बाई वर्च्यू ऑफ बींग बॉर्न. फॉर एग्जाम्पल सम राइट्स रिलेटेड टू द सक्सेशन और इनहेरिटेंस, दीज आर सम वेस्टेड राइट्स. सम आर कंटिंजेंट राइट्स ऑल्सो, की कुछ परिस्थितियों के आने पर वो राइट्स आपको अवेलेबल हो सकते हैं. अगर वो परिस्थितियाँ नहीं बनती हैं तो वो राइट्स आपको नहीं मिल सकते हैं. सो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ द राइट्स which are existing. Some of these are called as the legal rights, some of these are called as the moral rights. कुछ ऐसे moral rights हैं जिनको अभी codify कर दिया गया है, उन्होंने भी legal right का shape ले लिया है. For example, maintenance to parents, ये एक moral right था, लेकिन कुछ लोग अपने parents को maintain नहीं कर रहे थे, उनके उनको वृद्धाश्रम में छोड़कर आ रहे थे, उनके साथ जो उनकी संपत्ति थी उसको भी ले ले रहे थे. तो कानून बन गया सीनियर सिटीजन्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, एजेड पर्संस के लिए. सो मॉरल राइट हैज बिकम अ लीगल राइट आल्सो. सो दिस टाइप ऑफ द डिफरेंट राइट्स आर देयर. नेचुरल राइट्स जो हैं, जैसे पानी ऊपर से नीचे आ रहा है लेकिन अब आर्टिफिशियली नीचे से ऊपर भी जा रहा है फाउंटेन से. सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ द राइट्स आर देयर. बट टुडे ऑफ कोर्स आई हैव टू डिस्कस विद यू द ह्यूमन राइट्स. So without going into the historical background as to when and how the human rights came into existence, one thing which you all as the human being must know, that possession of human rights distinguishes human beings from other species. Kyunki bahut tarike ke species hain duniya mein, aur jo human rights hai wo keval human being ko hi available hai. And most of us are aware that we have the human rights. However, not all of us know that they mean in a practical sense. So how do we human rights protect us, or how do they interact with the law, and what happens when human rights are violated? Because human rights are the basic rights. Human rights are those rights which belong to all of us, because for the simple reason that we have taken birth in the human race, or by being born in the human race, we got those rights. So nobody is going to give these rights to us. Right to life, right to liberty, right to equality. ये कुछ इस तरीके के अधिकार हैं. हमें बोलने का अधिकार, हमारी स्वतंत्रता का अधिकार, हमारे जीवन का अधिकार, हमें डिग्निफाइड लाइफ जीने का जो हमारा अधिकार है, दीज आर सम ऑफ द राइट्स विच वी आर गेटिंग बिकॉज वी हैव बॉर्न इन द ह्यूमन रेस. क्योंकि हम एक ह्यूमन बींग की तरीके से पैदा हुए हैं, इसलिए हमें ये अधिकार प्राप्त है. जो और स्पेशीज हैं उनको ये अधिकार नहीं प्राप्त है. सो दीज ह्यूमन राइट्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल द ह्यूमन बींग्स, बिकॉज दीज राइट्स आर सच विच आर अवेलेबल टू एवरी ह्यूमन बींग. एंड दे एम्बडी द की वैल्यूज ऑफ आर सोसाइटी, such as the fairness in action, the dignity of the person, the equality of the person, and respect to the persons. And you see, the most importantly, jo sabse zyada mahatvapurna hai of these rights, that give us the power to speak. Jaisa maine kaha na, hame bolne ka adhikar hai. Agar bolne ka hi adhikar nahi milega, hame apni अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं मिलेगी, तो उसमें हमें जीना मुश्किल हो जाएगा. हम अपनी बातों को कह नहीं सकेंगे. हम अपने अधिकार को किसी भी तरीके से एक्सरसाइज करने के लिए हमें ये सारे अधिकारों की जरूरत है. सो दीज आर दी ह्यूमन राइट्स विच आर अवेलेबल टू एवरी ह्यूमन. एंड एट द सेम टाइम वी सी टू चैलेंज द डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट ऑल्सो अगेंस्ट द पब्लिक अथॉरिटी. वी आर हैविंग दैट राइट ऑल्सो, बिकॉज इक्वालिटी इज द मेन कॉन्सेप्ट, इक्वालिटी इज द मेन एथोस. एंड इन दैट इक्वालिटी, इफ समवन इज बीइंग ट्रीटेड विद डिस्क्रिमिनेशन, if something is being done on the basis of discretion which is arbitrary in nature, jo ki apne aap mein bahut hi manmane poorn tarike se ki ja rahi hai, so these type of the treatments, if they are there, then it can be challenged, because if these are being done by the public authority, by the institution, by the government, then this is always open for challenge. So human rights are those rights on the basis of which a human being lives his life full of dignity, full of equality, and full of respect.
So human rights are something which have not come in a day. किसी एक दिन में आने वाली चीज नहीं थी ये, और इसके लिए एक लॉन्ग प्रोसेस था इवोल्यूशन का. सो वी सी दैट देयर इज अ लॉन्ग लॉन्ग प्रोसेस ऑफ द इवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. एंड ओरिजिनली पीपल हैड द राइट्स ओनली बिकॉज ऑफ देयर मेंबरशिप इन द ग्रुप और इन अ फैमिली. जो फैमिली में रहते थे उसकी वजह से उनको कुछ अपने अधिकार प्राप्त हुए थे फैमिली के नाम पे, बेटे को, बेटी को, पत्नी को, पिता को, इस तरीके के जो राइट्स थे दीज वर इन एग्जिस्टेंस. बट इट वॉज समवेयर इन 539 BC. साइरस द ग्रेट वॉज द किंग. सो वेन ही कॉन्कर्ड द सिटी ऑफ बेबीलोन, सो आफ्टर कॉन्करिंग दैट वॉट ही डिड दैट वॉज समथिंग रिलेटेड टू बी वेरी वेरी अनएक्सपेक्टेड. कुछ ऐसा काम किया उसने कि जो अनएक्सपेक्टेड था, कि पहले तो युद्ध किया, युद्ध में दूसरे को हराया भी, उसके बाद जो भी जो जीती हुई जनता थी, जो जीता हुआ राष्ट्र था, उसने क्या किया, जो भी स्लेव्स थे ही फ्रीड ऑल ऑफ देम एंड सेड ऑल देम टू गो बैक टू देयर होम, कि अपने घर वापस चले जाओ, और सबको छोड़ दिया. मोरओवर ही डिक्लेयर्ड दैट द पीपुल शुड चूज देयर ओन रिलीजन ऑल्सो, क्योंकि शुरुआत में जब युद्ध होते थे इसी तरीके की चीजें कि अपने धर्म में मिला लेना. तो ये जो पहला एक इंस्टांस था दैट वाज ऑफ 539 BC, एंड दैट वाज सेड टू बी वन ऑफ द वर्ल्ड्स फर्स्ट चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स. एंड बिकॉज ऑफ दिस द ह्यूमन राइट्स कॉन्सेप्ट हैज इवॉल्व फॉर द फर्स्ट टाइम. देन अदरवाइज ऑल्सो इफ वी सी आवर ओन कल्चर, आवर हिंदू कल्चर और आवर हिंदू ट्रेडिशन, देन वी फाइंड दैट not only this Babylonian code of Hammurabi, there are certain other scripts and epics also in which we find these types of the rights. जो इस तरीके के rights मिले हैं human being को, कहीं ना कहीं वो rights के नाम से तो नहीं, लेकिन जिस तरीके के कार्य किए जाते थे या जिस तरीके के ethos थे, जिस तरीके की भावनाएं थी उनमें, जिस तरीके के वो scriptures थे, उनको देख के लगता था कि कहीं ना कहीं ये एक right going society की तरफ बात हो रही है, ये एक धर्म से रिलेटेड बात हो रही है. धर्म जो कि रिलीजन नहीं बल्कि अपना एक जो धर्म उसको कहा जाता है, जो एक कार्य किया जा रहा है जो सत्य के ऊपर आधारित है और जिसमें हर किसी को एक समान देखा जा रहा है. सो दीज टाइप ऑफ द स्क्रिप्ट्स वर आल्सो अवेलेबल. यू सी हिंदू वेदास वर देयर, देन इन ऋग्वेद यू फाइंड दैट दैट इज वन ऑफ द वेरी ओल्डेस्ट डॉक्यूमेंट ऑफ हिंदू ह्यूमन सिविलाइजेशन. That also declares that all human beings are equal and they are all brothers. कि वो सब आपस में भाई हैं, वो सब एक समान हैं. तो equality was developed from that angle also from the Rig Veda. Then in Atharva Veda की अगर हम बात करें, then again that says that all human beings have equal rights for food and water. आज हम बात कर रहे हैं that we must have the right to food, we must have the right to water, though that is not directly given as a human right or as a fundamental right. कि राइट टू फूड ऐसे कोई हमारा कोई फंडामेंटल राइट नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इंटरप्रेट करके बनाया गया. या राइट टू वाटर जो है वो एक ह्यूमन राइट 1948 में आया था, एट दैट टाइम इट वाज नॉट देयर, बट इन अथर्वेदा इट वाज देयर दैट ऑल द ह्यूमन बीइंग्स दे हैव द इक्वल राइट्स टू वाटर एंड फूड. इन वेदास वी ऑल्सो फाउंड द सिमिलर थिंग्स. और जो हमारी एक हमारी जो एक कह सकते हैं कि इंडिया की मातृभूमि का जो एक इथोस था, दैट वाज व्हाट, कि सभी सुखी रहें, सभी रोग मुक्त रहें, सभी का मंगलमय हो, सभी का मंगल हो, और किसी को भी दुख का भागी ना बनना पड़े. आप लोग उसको शायद जानते भी हों, सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्. तो ये क्या है, ओम शांति शांति, मतलब हर तरीके से एक पीस लाने की बात, एक शांति लाने की बात, एक हर किसी को इक्वलिटी की बात, हर किसी को उनके वो सारे अधिकार मिल जाए जिससे कि उनका जीवन, सो दैट दे मे लीड अ लाइफ फुल ऑफ डिग्निटी, फुल ऑफ रेस्पेक्ट, फुल ऑफ इक्वलिटी. सो द बेसिक इथोस एंड द बेसिक पर्पस वाज ओनली दैट. सो बिसाइड्स दिस हिंदू कल्चर एंड दिस बेबिलोनियन थ्योरी एंड द कोड ऑफ ह्यूमन राइट्स, if you see globally, because human rights are of international perspective, so if you see globally, then we find that there are certain documents also which provides for these type of the individual rights or human rights or rights of the men
और राइट्स ऑफ द चिल्ड्रन, राइट्स ऑफ द सिटीजन्स, अलग अलग तरीके के नाम से इनको दिया गया. सो इट वॉज समवेयर इन 1215, जो 1215 का है, किंग जॉन ऑफ इंग्लैंड ही इश्यूड वन ऑफ द डॉक्यूमेंट विच वॉज असर्टिंग द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल्स विच वॉज नोन एज द मैग्ना कार्टा, जिसको मैग्ना कार्टा कहते हैं. उससे कुछ राइट्स थे जो लोगों को, इंडिविजुअल्स को वो राइट्स दिए गए, उनको कुछ लिबर्टीज दी गई फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. एंड देन दिस वॉज द फर्स्ट स्टेप विच वॉज इन द फॉर्म ऑफ अ रिटन डॉक्यूमेंट, जो एक रिटन डॉक्यूमेंट के तरीके से था. क्योंकि जो मैंने साइरस का केस बताया, वो तो एक क्ले का एक सिलेंडर था, उसके ऊपर ये एनग्रेव किया हुआ था कि इस तरीके से उन्होंने किया. सो दैट वॉज नॉट डॉक्यूमेंटेड, बट दिस वॉज द फर्स्ट डॉक्यूमेंट ऑफ 1215 जहाँ पर राइट्स की बात कही गई. एंड देन इंग्लिश बिल ऑफ राइट्स आया 17th सेंचुरी में, 1689 में. उसके बाद क्योंकि अमेरिका में भी इस तरीके से स्लेवरी चल रही थी, कॉलोनियलिज्म में था, देन इट गॉट इंडिपेंडेंस. सो US डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस दैट ऑल्सो प्रोक्लेम द राइट टू लाइफ, राइट टू लिबर्टी एंड परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस, दैट वॉज समवेयर इन 1776 में ये आया. देन फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन, 3 साल के बाद जो US डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस था, उसके 3 साल के बाद फ्रेंच डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन आया. उसमें भी उनके राइट्स के बारे में चर्चा की गई कि कैसे उनको इक्वलिटी एंड लिबर्टी के साथ हैप्पीनेस भी उनको मिले. तो ये जो थे एक फ्रेंच मॉडल ऑफ राइट्स ऑफ सिटीजन्स, दैट वाज आल्सो प्रोक्लेमिंग, दैट वाज आल्सो असर्टिंग, दैट वाज आल्सो डिक्लेयरिंग द राइट्स ऑफ द मैन, द राइट्स ऑफ द सिटीजन, द राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल. And besides that, you see, it was somewhere in 1791 में US का जो constitution था, जो 1789 से लागू किया गया, उसमें they have not spoken anything about the rights, that the rights portion was missing in the US constitution. So in 1719 they come up with 10 amendments. 10 amendment के साथ उन्होंने सभी सिविल राइट्स एंड लिबर्टीज की उनको ग्रेंटी किया, उसको रिटन फॉर्म में अपने कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बनाया. एंड बिकॉज ऑफ दिस अमेंडमेंट्स द राइट्स ऑफ द पर्संस वर प्रोटेक्टेड एंड देयर बेसिक फ्रीडम सच एज स्पीच, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ प्रेस, फ्रीडम ऑफ रिलीजन. सो ऑल दीज राइट्स वर गिवन टू ऑल द सिटीजन्स हु वर देयर इन द US एंड इवन टू द विजिटर्स ऑल्सो हु आर गोइंग टू विजिट द यूनाइटेड स्टेट्स. तो इस तरीके के यूनाइटेड स्टेट्स में कुछ राइट्स की बात कही गई. बट दिस आइडिया ऑफ ह्यूमन राइट्स, बिकॉज ऑल दीज राइट्स विच आई डिस्कस विद यू, दीज आर लिंक टूवर्ड्स द ह्यूमन राइट्स, बट क्लियरली द वर्ड ह्यूमन राइट्स वॉज नॉट मैंशन देयर इन. But this idea of human rights that emerged stronger after Second World War. जब Second World War हुआ तो उसके बाद there was extermination by Nazi Germany and you see the entire world was horrified. एक तरीके से एक बड़ा भयानक स्थिति थी Second World War के बाद में, और Nuremberg trial, और उसके बाद करीब 6 million Jews जो थे और रोमनी थे, उनको किस तरीके से, disabled persons थे, किस तरीके से उनके साथ अत्याचार किया गया. So the governments then committed themselves for establishing an institution at international level. पहले भी था League of Nations, लेकिन वो बहुत successfully काम नहीं कर रहा था. इसलिए ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक यूनाइटेड नेशंस को एस्टैब्लिश करने की बात आई. एंड द प्राइमरी गोल ऑफ दिस इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन वाज जस्ट टू ब्रिंग द पीस एंड टू प्रिवेंट एनी कॉन्फ्लिक्ट, कि किस तरीके से शांति की स्थापना हो, किस तरीके से जो संघर्ष हो रहे हैं, जो इस तरीके के अत्याचार हो रहे हैं, या जो बार बार ये विश्व युद्ध हो रहे हैं, इनको किस तरीके से रोका जा सके, इसका जो प्राइमरी गोल था इस तरीके से एक इंटरनेशनल लेवल पे इंस्टीट्यूशन किसी को एस्टैब्लिश करने का. सो दैट वाज द प्राइमरी गोल. एंड द पीपल दे वांटेड टू एंश्योर दैट नेवर अगेन वुड एनीवन बी अनजस्टली डिनाइड देयर राइट टू लाइफ, राइट टू फ्रीडम, राइट टू फूड, राइट टू शेल्टर, राइट टू नेशनैलिटी इवन, कि वो किस राज्य के व्यक्ति होंगे, उनको किस राज्य की सिटीजनशिप मिलेगी. देवर बीइंग डिक्लेयर्ड एज स्टेटलेस पर्संस, देवर बीइंग रिफ्यूजीज, कि वो शरणार्थियों की तरीके से यहाँ वहां जा रहे हैं, उनका कोई स्टेट नहीं है. क्योंकि जब स्टेट होगा
व्यक्ति का उसके सिटीजन्स होंगे, तो सिटीजन्स होने के नाते उनको बहुत से अधिकार मिलेंगे उनको अपने कॉन्स्टिट्यूशन से। लेकिन इस तरीके की स्थिति में जब युद्ध हो रहा है और व्यक्तियों का कोई अपना स्टेट नहीं रहा है और वो कहाँ जाए क्या, तो सो नेशनैलिटी वॉज ऑल्सो दी गोल ऑफ एस्टैब्लिशिंग दिस इंस्टीट्यूशन एट इंटरनेशनल लेवल। एंड द एसेंस ऑफ ऑल दीज गोल्स केम आउट और इमर्ज एज द ह्यूमन राइट्स प्रिंसिपल, and that was captured by the then president of US Franklin Roosevelt. It was somewhere in 1941 when he addressed one of the union that there must be some institution at international level which may guarantee the essential freedoms, जो एक आवश्यक स्वतंत्रताएं हैं एक व्यक्ति को अपना व्यक्ति की तरीके से जीने के लिए, एक ह्यूमन बींग को एज ए ह्यूमन बींग अपनी लाइफ को जीने के लिए, दैट इज फ्रीडम ऑफ रिलीजन, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड फ्रीडम फ्रॉम वॉन्ट एंड फियर। कि एक डर का जो माहौल है कि कब कौन किसके ऊपर युद्ध कर देगा, कब किसकी स्टेटशिप छिन जाएगी, कब कौन आक्रमण करेगा, कैसे उसको रिलीजन को वो बदल के दूसरे रिलीजन में शामिल करेगा, या बोलने तक का अधिकार नहीं है। तो ये कुछ चीजें थी जिससे कि एक कॉमन कॉन्सेंसस बनी और उसके बाद रूजवेल्ट जो थे उन्होंने इस आइडिया को और भी ज्यादा फॉर्मुलेट करने की कोशिश की, उन्होंने इस पे काफी बढ़ चढ़ के काम किया और जितने भी यूनाइटेड नेशंस जो था जो उस समय आया, तो उसमें जो मेंबर स्टेट्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, दोज वेर the states which desired that their citizens may get all the rights available so that there would not be any fear to them, they would not be having their right to speech, they would have their right to speech and expression, jo bhi unke basic rights hain jo unki life ko aur zyada respectful banate hain, to aise rights un sabko milne chahiye. And that's how you see the United Nations was established, and the first goal of that was just to bring the human rights. So they established a human rights commission, and this commission was headed and chaired by the first lady, that is Eleanor Roosevelt. Jo Roosevelt the, unki wife thi, unki leadership mein ya unki chairmanship mein ye Universal Declaration of Human Rights ke liye jo committee bani, unhone us pe kaam kiya. बहुत सारे देश थे जिनके लोगों ने इसको इसमें पार्टिसिपेट किया और इसमें अपना योगदान दिया. सो दैट्स हाउ दिस 10th दिसंबर 1948 देयर वाज अ डिक्लेरेशन इन द नेम ऑफ यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. तो 10 दिसंबर 1948 को पहली बार लिखित रूप में एक डॉक्यूमेंट आया जिसने डायरेक्टली ह्यूमन राइट्स की बात करी, और उस ह्यूमन राइट्स के में उन्होंने एक जो अपना डिक्लेरेशन दिया वो 30 आर्टिकल का था, वो 30 आर्टिकल्स इन दैट, और उसमें हर किसी में ज्यादातर विभिन्न प्रकार के मानव अधिकारों की बात कही गई. इसको सार्वभौमिक घोषणा जो मानव अधिकार की है उस ये थी 1948 की. तो the human rights which were the part of that universal declaration, those were the set of principles which were concerned about the equality and fairness. So they recognize our freedoms and they make our choices about our lives, ki hum apne life ko kis tarike se chala sakte hain, kaise jee sakte hain, usme hamari choice honi chahiye, hamari swatantra honi chahiye. Then to develop our potential as a human being, क्योंकि ह्यूमन बीइंग तो सभी हैं लेकिन उनका जो डेवलपमेंट है वो किस तरीके से किया जाए, अगर उनको बाकी के राइट्स मिलेंगे देन दे कैन डेवलप एज ए ह्यूमन बीइंग. सो दीज ह्यूमन राइट्स और दिस डिक्लेरेशन ऑफ द ह्यूमन राइट्स वाज कंसीडर्ड टू बी अ सेट ऑफ दोस प्रिंसिपल्स व्हिच वाज टू डेवलप द पोटेंशियल ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स, व्हिच वाज टू रिकॉग्नाइज द फ्रीडम ऑफ द ह्यूमन बीइंग, व्हिच वाज टू रिकॉग्नाइज द चॉइसेस विद व्हिच द ह्यूमन बीइंग हैज टू लिव. And they are all about living a life free from fear, free from harassment, and free from any type of discrimination. कि किसी भी तरीके का कोई उनके साथ discrimination ना हो, भेदभाव ना हो. तो इस तरीके से एक इसका declaration किया गया, एक घोषणा की गई
एंड एवरी पर्सन हैज द डिग्निटी एंड वैल्यू. हर किसी के अपने मूल्य होते हैं, हर किसी की अपनी गरिमा होती है हर व्यक्ति की. तो वो गरिमापूर्ण जीवन को कैसे जी सके, सो दीज प्रिंसिपल्स वर और दीज डिक्लेरेशंस वर इंक्लूडिंग ऑल दीज टाइप्स ऑफ द राइट्स. सो ह्यूमन राइट्स कैन ब्रॉडली बी डिफाइंड एज नंबर ऑफ बेसिक राइट्स दैट द पीपल फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड हैव एग्रीड दैट आर एसेंशियल. तो इसमें उन राइट्स को रखा गया जिसमें जो दुनिया के बहुत से देशों के लोग थे उन्होंने इसको एग्री किया कि ये हमारे राइट्स हैं जो हमारे लिए असेंशियल हैं, बहुत आवश्यक हैं, इसके बिना हमारी लाइफ ठीक से नहीं चल सकती है. सो दोज वर इंक्लूडेड एज पार्ट ऑफ द ह्यूमन राइट. सो राइट टू लाइफ, राइट टू फेयर ट्रायल, क्योंकि लोगों को जेलों में बंद कर दिया जा रहा है, उनको ठीक उनके साथ जो फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया जा रहा है, दे आर बीइंग टॉर्चर्ड, उनके साथ अत्याचार किए जा रहे हैं, दे हैव बीन द अथॉरिटीज आर बिकमिंग क्रूअल फॉर दोज पर्सन्स हु हैव बीन सो अरेस्टेड एंड पुट इन जेल, उनके साथ एक इनह्यूमन ट्रीटमेंट किया जा रहा है. ये सारी चीजें थी, साथ ही साथ उनके हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए या एडिक्वेट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, वो सब चीजें उनको नहीं दी जा रही थी. एंड दैट्स व्हाई यू सी द ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन कंसिस्ट दिस टाइप ऑफ द राइट्स इन दिस 1948 डॉक्यूमेंट. सो द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट द ह्यूमन राइट्स आर यूनिवर्सल, बिकॉज द वेरी नेम ऑफ दिस डॉक्यूमेंट इज यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, UDHR, उसका नाम ही है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन. तो ये अपने आप में यूनिवर्सल है, विच मीन्स दैट दे आर सेम फॉर ऑल द पीपल एवरीवेयर. इट इज नॉट मटेरियल दैट द पर्सन्स हु आर इन अफ्रीका, द पर्सन्स हु आर इन US, द पर्सन्स हु आर इन इंडिया, दे आर हैविंग डिफरेंट राइट्स अंडर दिस डॉक्यूमेंट. नो, दीज राइट्स आर यूनिवर्सल. एवरीवन कुड गेट द सेम राइट which have been declared in 1948, it is not material that where from that people belong to, कहाँ के हैं. So it is same for all the people everywhere. It is also available to everyone because they may be the men, they may be the women, they are young persons or the old persons, a rich person or poor person. So it is also not material. They may be of any age group, they may be of any economic background, they may be of any social background, and their background may be different, their origin may be different, their color may be different. Kuch bhi alag ho, isse koi farak nahi padta. But because of the universality of this right, iski sarvabhaumikta ke karan, these rights are said to be available टू एवरी वन. क्योंकि जब अगर आप UDHR यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स को देखेंगे तो जो भी उसके प्रावधान हैं, जो भी उसके प्रोविजन हैं, जिस तरीके से राइट्स को उसमें लिखा गया है, यू विल फाइंड दैट ईच राइट हैज स्टार्टेड विद द वर्ड एवरीवन. ये नहीं कह रहा है कि कैसे, वो एवरीवन की बात कर रहा है, प्रत्येक व्यक्ति की बात कर रहा है. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट एवरीवन, दैट सिंपली मीन्स दैट there is equality. It simply means that there is no discrimination. किसी को अलग नहीं किया जा रहा है उन rights को enjoy करने के लिए, उन rights को exercise करने के लिए, बल्कि वो हर किसी को available हैं. So first thing which is important about the human rights is that they are universal. The second thing is that on the basis of which the rights have been conferred or rights have been declared in this Universal Declaration of Human Rights is that we can divide these human rights as interdependent, as indivisible, or as inalienable rights also. So when I talk about the interdependent and indivisible rights, this simply means that all of our human rights have equal standing. And one right is not more important than the other right, or the other right which is the part of the same document. So whether that may be a right which is related to your civil matters, political matters, economic matters, or it may be socio or cultural in nature, किसी भी तरीके का कोई भी right है, तो अगर उस document में दिए गए हैं, so they all are equal rights. There is no distinction that the civil rights would be preferred over the economic rights or the economic rights would be preferred over the cultural rights. No, all the rights, they may be of different nature, but they are not more important than the other one. All the rights have been given the equal importance.
and they are all inherent to the dignity of every human person. So they all have the equal status as rights, and there is no I should say hierarchy of the human rights. कोई hierarchy नहीं है कि सबसे पहले हमें right to life मिलेगा और उसके बाद right to equality की बात करेंगे या उसके बाद हम right to education की बात करेंगे. All the rights are equal, and that's how they are indivisible. They are interdependent, and no one can voluntarily give up that these rights also. ऐसा भी नहीं है कि अपनी मर्जी से हम चाहें तो हम इस right का इस्तेमाल करें और हम ना चाहें तो इस right का इस्तेमाल ना करें. So, because these rights have been the part of the policy, these rights have been the part of the consensus of at the world level. So, one cannot voluntarily give them up. उनको छोड़ भी नहीं सकता है क्योंकि वो उनको अपने जन्म के साथ प्राप्त हैं ऐसे अधिकार. And nor they can ask anyone to get away from these rights. ना ही वो किसी के अधिकारों का इस तरीके से हनन भी कर सकता है. So, these are indivisible also. They are inalienable also. These जो human rights हैं वो inalienable भी हैं, which simply means that these human rights are completely unconditional. Unconditional means they are absolute rights. There is no restriction. उसके ऊपर कोई निरोध नहीं है, उसके ऊपर किसी भी तरीके का कोई प्रतिरोध नहीं है, उसके ऊपर कोई शर्त या कोई condition नहीं लगी हुई है. अगर कोई right है right to life is an absolute right to life to the person concerned. अगर कोई उसको राइट टू इक्वालिटी है, दैट इज एन एब्सोल्यूट राइट एट यूनिवर्सल लेवल, एट इंटरनेशनल लेवल, इन द ह्यूमन राइट्स डॉक्यूमेंट. लेकिन अगर हम इसी बात को हम अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के साथ अगर हम कंपेयर करने की बात करेंगे कि क्या हमारे ये राइट्स एब्सोल्यूट हैं, तो बिकॉज ऑफ द प्लूरलनेस ऑफ द कंट्री, बिकॉज ऑफ द डाइवर्सिटी ऑफ द कंट्री, because of the different types of the caste, creed, religion, etc., we don't have the rights which are said to be unconditional, which are unrestricted. There are reasonable restrictions also. उनके ऊपर कुछ युक्त जो है वो प्रतिरोध प्रतिषेध लगाए गए हैं. तो जो ह्यूमन राइट्स हैं, दीज राइट्स आर inalienable rights, and there is no condition which is to be put on the human rights. And these rights cannot be inherited or earned. ऐसा नहीं है कि मुझे मिला है तो मेरे बेटे को भी मिलेगा, मेरी वजह से मिलेगा inheritance में. No, these rights are available to every human being. As I told you, by being born in the human race, क्योंकि वो भी human पैदा हुआ है, इसलिए उसको human होने के नाते वो right मिल रहा है. वो किसी का बेटा, पति, पिता होने के नाते नहीं मिल रहे हैं. And they cannot be taken away for any reason by any person or by any institution. किसी के द्वारा भी उसको लिया नहीं जा सकता है. They are inalienable rights, and all the states have a duty to protect the human rights of all their citizens because they are universal right. So this is the importance of the human rights, which we find in the Universal Declaration of Human Rights. So in 1948, as I told you, that after the creation or the establishment of the United Nations, this Universal Declaration of Human Rights was declared, and the persons from Australia, USSR, then USSR, and France, United Kingdom, Canada, तो बहुत सारे लोग थे इसमें जो इसकी कमेटी के मेंबर्स थे. उन सब ने मिलकर इस पर काफी चर्चा हुई, इस पे काफी डिस्कशन हुए, और इन सबको मिलाकर एक हमारा जो है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स आया, जिसमें कि कोई बैरियर्स नहीं थे, किसी तरीके की कोई प्रतिबंध नहीं थे, किसी भी तरीके की कोई कंडीशंस नहीं थी. और दिस डॉक्यूमेंट वाज कंसीडर्ड टू बी अ वेरी वेरी रिवोल्यूशनरी डॉक्यूमेंट बिकॉज इट वॉज द फर्स्ट इन इट्स टाइम. And this is also known as the Bible of Human Rights. जो हम कहते हैं ना कि ह्यूमन राइट्स के ऊपर अगर कहीं कोई डॉक्यूमेंट की बात की जाएगी तो वो सबसे पहला यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की ही बात की जाएगी. सो दिस इज कंसीडर्ड टू बी द बाइबल ऑफ द ह्यूमन राइट्स. एंड वी फाइंड दैट ये जो मानव अधिकारों की जो घोषणा हुई सभी राष्ट्रों के लिए है, सभी के लिए एक समान है, और इसमें कोई बाध्यता नहीं है, और हर किसी की स्वतंत्रता के लिए है. तो जो इसमें जो आर्टिकल्स थे कुछ इसमें विशेष रूप से, जिसके बारे में अब मैं चर्चा करना चाहूंगी आप लोगों के साथ, कि क्या वो अधिकार हमें दिए गए और उसका क्या रूप था जो हमें यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में देखने को मिलता है.
तो जो सबसे पहला अधिकार था आर्टिकल वन, जो उसका अनुच्छेद एक था, उसमें सबसे पहला जो हमें अधिकार मिला कि ऑल ह्यूमन बीइंग्स आर बॉर्न फ्री एंड इक्वल इन डिग्निटी एंड राइट्स, कि जो हर व्यक्ति है, प्रत्येक मानव है, वो फ्री पैदा हुआ है, वो स्वतंत्र पैदा हुआ है, वो समानता के साथ पैदा हुआ है, और उसको वो सारे डिग्निटी और राइट्स उसको मिलने चाहिए, बिकॉज दे आर एंडोर्ड विद दी रीजंस, दे आर एंडोर्ड विद दी कंसाइंस, एज आई टोल्ड यू दैट ह्यूमन राइट्स आर अवेलेबल टू ह्यूमन बींग, नॉट टू अदर स्पेशीज. द रीजन बींग की जो ह्यूमन बींग है उनमें वो चीजें हैं जो बाकी के स्पेशीज में नहीं हो सकती है, दैट इज देयर पावर ऑफ थिंकिंग, देयर पावर ऑफ रीजन, देयर पावर ऑफ कंसाइंसनेस, जो सोचने की शक्ति है, जो तर्क करने की शक्ति है, ये सारी ह्यूमन बीइंग के पास है, ये किसी और में स्पेशीज में नहीं हो सकती है. सो दिस वॉज द रीजन दैट दिस राइट्स वर मेड अवेलेबल टू एवरी ह्यूमन बीइंग, बिकॉज दे वर द पर्सन्स फॉर होम दिस दे आर हैविंग दिस रीजन एंड द कंसाइंसनेस, एंड दे शुड एक्ट टूवर्ड्स वन एंड अदर एनदर इन अ स्पिरिट ऑफ ब्रदरहुड, कि वो भाईचारे के साथ एक दूसरे के साथ समान रूप से रह सके, और हर व्यक्ति का ये जो मूलभूत उनकी स्वतंत्रताएं हैं उसके लिए उसको लागू कर सकें, उसको प्रोत्साहित कर सकें, ऐसे कदम भी उठाएं साथ साथ की, जिससे कि उनका जो सामाजिक, उनके आर्थिक, उनके राजनीतिक जो भी कार्य कर रहे हैं, जिस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, वो सब अपना इस तरीके से कार्य करें कि जिससे दूसरों का किसी भी तरीके के अधिकारों का हनन ना हो सके, उसका कोई वायलेशन ना हो सके. और ये जरूरी है कि जो भी राइट्स हैं वो व्यक्तिगत रूप से, इंडिविजुअली भी, और या वो ग्रुप के रूप से, वो साथ साथ मिलके भी उसको एक्सरसाइज कर सके, उसको उपभोग कर सके. सो ऑल दीज राइट्स वर मेड अवेलेबल टू ऑल द पर्सन्स अंडर दिस यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स. सो द फर्स्ट राइट वॉज रिलेटिंग टू द इक्वालिटी एंड डिग्निटी, that is to live with the common spirit of the brotherhood, and that is given to the human being because they have been endowed with the power of reason, they have been endowed with the power of conscience. Then if the second article or jo uska dusra anuchhed hai, that is, speaks about the entitlement of the rights which are set regarding the declaration should be without any डिस्टिंक्शन ऑफ एनी काइंड, किसी भी तरीके का डिस्टिंक्शन नहीं हो, किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो ऑन द ग्राउंड्स ऑफ, कुछ उन्होंने ग्राउंड्स लिखे इसमें कि रेस के आधार पर, या कलर के आधार पर, या सेक्स के आधार पर, लैंग्वेज बोलने जो हमारी भाषा है उसके आधार पर, रिलीजन के आधार पर, साथ ही साथ हमारी पॉलिटिकल ओपिनियन क्या हो सकती है, हमारी नेशनल ओरिजिन क्या हो सकता है, हमारा सोशल ओरिजिन क्या हो सकता है, या हमारे पास कितनी प्रॉपर्टी है, हम रिच हैं कि पुअर हैं, हमारा स्टेटस क्या है समाज में. सो ऑल दीज वर द ग्राउंड्स दैट एवरीवन इज एंटाइटल, हर किसी व्यक्ति को, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमन को जो उन्होंने एवरीवन की तरीके से यूज किया, तो जितने भी इसमें आप देखेंगे अगर आर्टिकल, तो सभी में एवरीवन की बात कही गई है या नो वन की बात कही गई, कुछ नेगेटिव टर्म में है, कुछ पॉजिटिव टर्म में है. अगर नेगेटिव है तो नो वन से स्टार्ट होगा, अगर पॉजिटिव है तो एवरी वन से स्टार्ट होगा, लेकिन दोनों का मतलब ये है या तो सब या कोई भी नहीं. तो जो इसका जो दूसरा अनुच्छेद था उसने कहा कि किसी भी तरीके का कोई डिस्टिंक्शन नहीं क्रिएट किया जाएगा, और डिस्टिंक्शन किस ग्राउंड पे, उन्होंने ग्राउंड्स भी बता दिए कि वो जाति के आधार पे, रंग भेद के आधार पे, अपने लिंग के आधार पे, भाषा के आधार पे, या अपने राजनीतिक और सोशल और राष्ट्रीयता के आधार पे, प्रॉपर्टी के आधार पे, किसी भी तरीके से कोई भी जो है भेदभाव नहीं किया जाएगा. सो दैट वाज रिलेटेड टू द इक्वालिटी इन एक्शन, और दिस वाज कंसीडर्ड टू बी द आउटकम ऑफ द इक्वालिटी, कि किस तरीके से इक्वालिटी को मेंटेन किया जाए, किस तरीके से इक्वालिटी को लाया जाए. सो फॉर दैट पर्पज दिस आर्टिकल टू ऑफ द ह्यूमन यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड्स फॉर. देन आर्टिकल थ्री जो है वो लाइफ और लिबर्टी की बात करते हैं, दैट एवरीवन शुड हैव द राइट टू लाइफ, लिबर्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ पर्सन, कि हर किसी को अपने जीवन का अधिकार है, उसको अपनी स्वतंत्रता का अधिकार है, और साथ ही साथ पर्सन की सुरक्षा का भी अधिकार है. तो ये एक ह्यूमन राइट है. तो अगर ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हो या ना हो, किसी भी
वर्ल्ड के जो कॉन्स्टिट्यूशन है अलग अलग कंट्रीज के, उसमें ये हो या ना हो, बट दिस इज अ ह्यूमन राइट विच इज अवेलेबल टू ऑल, राइट टू लाइफ लिबर्टी एंड सिक्योरिटी. देन आर्टिकल 4 जो है उसका, दैट रिलेट्स टू समवेयर लाइक स्लेवरी, क्योंकि स्लेवरी भी उस समय बहुत चल रही थी, स्लेवरी एंड सर्विट्यूड, बहुत से कंट्रीज जो थे वो दूसरे के कॉलोनियलिज्म में रह रहे थे. तो एक अधिकार, और जिसकी वजह से ये ह्यूमन राइट्स डिक्लेरेशन आया भी, तो एक बहुत बड़ा एक जो अधिकार की मांग हुई इंटरनेशनल लेवल पे कि जो स्लेवरी है, गुलामी है, दास्ता है, इसको किसी भी तरीके से खत्म किया जाए. बिकॉज वी ऑल नो इन इंडिया दैट इट्स नॉट लाइक इन डायरेक्ट टर्म्स स्लेवर, द बॉन्डेड लेबर्स, फोर्स लेबर्स, दे वर ऑल कमिंग इन द कैटेगरी ऑफ स्लेवरी. वो सब उसी कैटेगरी में आते रहे हैं. और हमारे यहाँ भी अब फंडामेंटल राइट है दैट इट हैज टू बी अबॉलिश. तो इंटरनेशनल लेवल पे एक ह्यूमन राइट आया दैट नो वन शैल बी हेल्ड इन स्लेवरी और सर्विट्यूड, कि वो दूसरे की किसी दास्ता में, गुलामी में नहीं रहेगा. एंड दिस इज टू बी प्रोहिबिटेड इन ऑल द फॉर्म्स, और इसकी हर तरीके से इसको प्रोहिबिट किया जाए, इसको निषेध किया जाए, इसको समाप्त किया जाए, इसको एक ह्यूमन राइट्स की तरीके से इसको सामने लाया गया, दैट एवरीवन शुड लिव अ लाइफ विच इज नॉट रिलेटेड विद द सलेवरी और सर्विट्यूड. देन टॉर्चर, और जो क्रूअल और एक इनह्यूमन ट्रीटमेंट हो रहा था, जो पनिशमेंट दिए जा रहे थे, जो कैदी बनाए जा रहे थे, बिकॉज यू सी दैट ह्यूमन राइट्स डॉक्यूमेंट इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर. जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो चीजें हुई थी, जो लोगों को लग रहा था, इसमें जो ह्यूमन राइट्स मिले हर ह्यूमन बींग को, उसमें कहीं ना कहीं उसकी एक प्रतिछाया भी दिखाई देती है कि क्या क्या चीजें सही उस समय लोगों ने, और किस तरीके से इसको राइट्स के शेप में रखा जाए जिससे कि आगे अब ऐसी स्थिति ना आ पाए. सो आर्टिकल 5 ऑफ दैट डिक्लेरेशन स्पीक्स अबाउट दैट there shall not be any subjection of torture, किसी भी को कोई अत्याचार उसके ऊपर नहीं किया जाएगा. there should not be any cruel or inhuman or degrading treatment, कि मानव को मानव न मान के जानवरों की तरीके से उनके साथ व्यवहार किया जाना. तो ये अपने आप में सब समाप्त करने के लिए प्रावधान इसमें किया गया. then every person was having right to recognition everywhere एज ए पर्सन बिफोर द लॉ, की जो अगर लॉ के जो कोर्ट्स हैं तो वो अपने आप को स्थापित कर सके हर हर जगह, कि वो एक व्यक्ति है और उसको वो सभी अधिकार प्राप्त हैं जो उस देश के कानून में दिए गए हैं. देन इक्वलिटी राइट वॉज क्लियरली मेंशन इन आर्टिकल 7 ऑफ द यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, जो समानता का और समता का अधिकार था. And that is equality before the law, that is to be made available, and there should not be any discrimination on the equal protection of the law. कि केवल equality before law की बात नहीं कही कि सब कानून की नजर में समान है, बल्कि उनको किस तरीके से वो समानता प्राप्त कराई जाए, how they could get their right to equality, how they could get their equal protection of the law. That was also made as a human right in this Article 7. And now you see that because of this equality before law or equal protection of the laws, the complete right of equality has been conferred, which is a formal equality, which is also substantive equality considering the nature. So this was given in Article 7. So ye ek aur adhikar mila equality ka, ki har vyakti ko कोई भी पद पाने की इक्वालिटी होगी, उसको किसी भी तरीके से अगर कोई अत्याचार है या उसको कोई केस फाइल करना है तो उसको कोर्ट के सामने इक्वालिटी प्राप्त होगी. तो दिस टाइप ऑफ द इक्वालिटीज, यस कोई हाथ उठा रहा है, बताएं. मैम, इक्वालिटी बिफोर लॉ, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, उसमें थोड़ा और क्लियर डिफरेंस जानना चाहूंगा. इक्वलिटी बिफोर लॉ इज इन सिंपल वर्ड्स हम जिसको कह सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल हमारे यहाँ जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 14 है, 14, वो भी इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करता है. ठीक है, तो इक्वलिटी बिफोर लॉ दैट एवरी पर्सन इज इक्वल बिफोर द लॉ. हम एक डेमोक्रेटिक नेशन में है, वट एवर राइट्स आर अवेलेबल टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, दोस राइट्स आर अवेलेबल टू ए कॉमन मैन, whether he belongs to a particular caste, group, category, whatever it is, वो जिसको भी belong करता है. लेकिन अगर वो भारत का नागरिक है तो उसको भी वही समान अधिकार प्राप्त है, equality before law.
फॉर एग्जाम्पल पॉलिटिकल राइट्स उसको वही मिले हुए हैं, सिविल राइट्स वही मिले हैं, सारे राइट्स मिले हैं, कोई भी व्यक्ति जो है वो चुनाव में खड़ा हो सकता है, वो राइट टू वोट कर सकता है, जो नागरिक है जो उसकी क्वालिफिकेशंस को पूरा करता है. तो इक्वालिटी बिफोर लॉ मीन्स दैट द पर्सन इज टू बी टेकन एज इट इज विदाउट डूइंग एनीथिंग. फॉर्मल इक्वालिटी, इक्वालिटी बिफोर लॉ. इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की जब हम बात करते हैं, इट मीन्स दैट समथिंग कॉन्स्ट्रक्टिव, समथिंग एक्टिव हैज टू बी डन टू प्रोटेक्ट द राइट्स ऑफ द पर्सन. That means that every person is not born equal. There are differences between the persons. So how to give them that equal protection? Because like should be treated alike, not alike should be treated like. जो एक जैसे व्यक्ति हैं, जो एक जैसे ग्रुप हैं, उनको एक जैसा ट्रीट किया जाएगा. लेकिन अगर हर किसी को एक जैसा ट्रीट किया जाएगा तो वो अपने आप में इनजस्टिस को लीड करेगा. And that's why you see equal protection of law is leading towards a substantive equality, which means that something has to be done for bringing that particular group, particular person in the equal protection, or to protect the rights of that particular person. For example, all the affirmative actions, all the positive discriminations, these are the expansion of equal protection of the law, because the results or the outcome of that equality is that the persons who are belonging to different groups, the persons who are belonging to different castes, the persons who are belonging to different religion, if they would be treated in similar same manner, then that would not lead to equality. And by giving this affirmative action, positive discrimination, or sometimes it is also known as the protective discrimination, then it simply means that the equal protection is being given to the person concerned. Though these two aspects or these two phrases are said to be overlapping in each other, the basic purpose is just to confer the equality. But one is in the form of the formal equality, where the state has to do nothing, while in the second, the state has to come forward to save or to secure, to confer the equality to those who are not getting proper opportunity, so that some opportunity is to be created. Unko avsar diya jaye jisse ki wo bhi wahan tak pahunch sake. Aur ye jo avsar ki samanta hai, equality of status and opportunity, ye opportunity jab di ja rahi hai, iska matlab state kuch kar raha hai. और वो उस करने को ये कहा जाता है कि ये प्रोटेक्शन देने के लिए ही वो आगे आया है. सो इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉज लीडिंग टुवर्ड्स द सब्सटेंटिव इक्वालिटी. एंड इन अवर कंट्री वी कैन फाइंड इट थ्रू द अफर्मेटिव एक्शन और थ्रू द पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन इन द शेप ऑफ द रिजर्वेशंस. यू फाइंड आर्टिकल 14 इज द जनरल article, while 15, 16, 17 and 18, these are the articles, or these are the fundamental rights which are putting forward this substantive equality. That simply means just that the state has done something in order to give the equal protection of the law. एक बात और उसमें पूछूंगा, इसे विधि के समक्ष समानता की बात है. तो अगर हम अपने सिस्टम में पॉलिटिकल सिस्टम के थ्रू ही अगर किसी को कुछ विशेष अधिकार देते हैं तो कोई तो क्या वो उसके साथ चल सकता है कि हम स्पेशल प्रोटेक्शन देते हैं कि जैसे संवैधानिक पद पे लोग हैं और आम नागरिक है तो संवैधानिक पद पे जो है उसे कुछ ज्यादा सुविधाएं कुछ प्रोटेक्शन दिया हुआ कुछ है. पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस हैं जिसको विशेष अधिकार कहते हैं. तो वो विशेषाधिकार मिलते हैं और संवैधानिक रूप से मिले हुए हैं, इसलिए वो हमारे इसमें कहते हैं कि जो इक्वालिटी ऑफ इक्वालिटी बिफोर लॉ एंड इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है. तो अगर आप लोगों के पास में पता नहीं आप पॉलिटिकल साइंस से हैं जी, तो आपने कॉन्स्टिट्यूशन संविधान पढ़ा होगा, तो आपने आर्टिकल 361 भी पढ़ा होगा जिसमें कि हमारे प्रेसिडेंट को और जो विदेशी हमारे एम्बेसडर्स आते हैं या जो हैं उनको एक विशेष सुविधाएं इसमें प्राप्त की दी गई हैं. तो इक्वालिटी के राइट्स में वो सामने नहीं होता. और दूसरा उसके साथ ही साथ पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की बात कही गई है कि पार्लियामेंट में जो पार्लियामेंटेरियंस हैं और जो उसकी कमेटीज हैं उन सबको एक विशेष अधिकार मिलेंगे.
तो विशेष अधिकार उनको जो मिले हुए हैं वो भी इसके अगेंस्ट में आते हैं, लेकिन इन जनरल इट इज राइट टू इक्वालिटी विच इज अवेलेबल टू ऑल। मैडम ये कह सकते हैं जैसे जिनको प्रिविलेज मिले हुए हैं दो व्यक्तियों में, उनमें यदि हम विभेद करते हैं तो वो असमानता मानी, बिल्कुल असमानता मानी जाएगी, क्योंकि लाइक शुड बी ट्रीटेड अलाइक। जो दो एक से व्यक्ति हैं उन दोनों को एक जैसा ट्रीट करना है, जो दो एक जैसे व्यक्ति नहीं है उन दोनों को अगर एक जैसा ट्रीट कर दिया जाएगा तो वो इक्वालिटी नहीं होगी, वो इनजस्टिस होगा, अन्याय होगा उनके साथ। एक सीधा सा एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ कि व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप लोग जुड़े होंगे, कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, मैंने तो वहीं से कहीं से देखा था कि कोई फुटबॉल मैच चल रहा है और वो एक स्टेडियम है और उसके चारों तरफ बाउंड्री बनी हुई है, और बाउंड्री जो बनी है ईंटों की उसकी हाइट है 5 फीट की, और वहां पे 3 बच्चे हैं जिनको कि वो मैच देखना है बाउंड्री के दूसरी तरफ से, वो अंदर उनको एंट्री नहीं मिल रही है। एक बच्चा है 6 फीट का, वो सीधा खड़ा हुआ और उसने अपना आराम से देख लिया, उसको किसी भी एक स्टूल की जरूरत नहीं है। एक बच्चा है वहां पे जो 4.5 फीट का है, एक बच्चा है 3.5 फीट का। 4.5 फीट वाले को एक फीट का स्टूल दे दिया, उसने उस पर खड़े होकर देखा, और 3.5 फीट वाले बच्चे को 2.5 फीट का एक स्टूल दे दिया और उसने उससे खड़े होकर देखा। तो ये जो गिविंग ऑफ स्टूल्स है ना, जो स्टूल देके और उनको एक सा मैच देखने की जो सुविधा दी जा रही है, दीज आर दी अफर्मेटिव एक्शंस विच आर इन द शेप ऑफ द रिजर्वेशन इन आर कॉन्स्टिट्यूशन। कि आपने कहा कि हर किसी को समान रूप से अधिकार है आर्टिकल 15 में, अगर आप जानते हैं हमारा जो फंडामेंटल राइट्स है उसमें क्या दिया गया है कि रिजर्वेशन मिलेगा फॉर द बैकवर्ड क्लास ऑफ द पर्संस, वो SCs हैं, वो STs हैं, और अभी EWS जो है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है वो भी आ गए, स्पेशल प्रोविजंस फॉर वेमेन एंड चिल्ड्रन वो भी बनाए जाएंगे। सो ऑल दीज आर दी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन विच आर जस्ट इन ऑर्डर टू गिव द अपॉर्चुनिटी टू दोज पर्संस हु कुडंट गेट द अपॉर्चुनिटी बाय देमसेल्व्स फॉर वेरियस रीजंस। किसी के साथ अत्याचार हो रहे थे, किसी के साथ भेदभाव हो रहे थे, किसी को घर से नहीं निकलने दिया जा रहा था, वगैरह वगैरह अलग अलग तरीके की चीजें, तो जिसकी वजह से उनको वो समानता समान अवसर नहीं मिल रहे थे। जब समान अवसर मिलेंगे उसके बाद वो कहीं भी अपने तरीके से उसको ले सकते हैं उन अधिकारों को जो बाकी सबको मिले हुए हैं। तो दिस इज द ओनली पर्पज। बट इफ यू आर ट्रीटिंग टू पर्संस हु आर नॉट इक्वली then this would not be considered as equality, वो equality नहीं होगी। जैसे अगर हम कहें कि एक प्रोफेसर सीर एक एक एक, एक सीर वही है HM सीर वही, उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन पे बहुत बढ़िया कमेंट्री लिखी है, किताब लिखी है उन्होंने, और वो हाई कोर्ट में एडवोकेट थे और उसके बाद एडवोकेट जनरल भी रहे, वो सब कुछ काफी लंबे समय तक। तो उन्होंने इक्वालिटी के बारे में लिखा कि अगर हम कहें कि all cats are mammals and all dogs are mammals, mammals मतलब एक बड़ा एक विशाल का एक जानवर, तो जितने एक कह सकते हैं कि जितने cats हैं वो भी सब mammals हैं और जितने dogs हैं वो भी सब mammals हैं। So whether it would result that all the cats are dogs, हम ये कह सकते हैं कि सभी cats जो हैं वो dogs हैं? आप लोग अटेंडेंस भरने में बिजी हो गए हैं या कोई फॉर्म भरने में बिजी हो गए हैं? अटेंडेंस वाला पीछे मैडम आ गया है, भर लीजिए अटेंडेंस, भर लीजिए। मैडम जी मैडम ये जो मेरा अटेंडेंस हो गया है इसलिए मैं आपसे एक प्रश्न पूछ रहा हूँ। मैडम ये जो राइट्स का बात जो हम बता रहे हैं, मींस आई एम फ्रॉम अ डिफरेंट साइंस बैकग्राउंड, तो इतना जो राइट्स आपने आप बता रहे हैं तो इतना तो राइट्स हमको पता भी नहीं है टू बी वेरी एग्जैक्ट, और एक दिन में ये होगा भी नहीं बिल्कुल। तो मींस सजेस्ट समथिंग सो दैट we can have our rights in our fingertips. As ठीक है, छोड़ दिया आप ये बताइए, as a human being
आपको क्या लगता है कि आपको क्या क्या चीजें होनी चाहिए आपके पास, जिससे कि आप एक सुखमय जीवन, एक शांतिमय जीवन बिता सके? एक तो फ्रीडम ऑफ स्पीच होना चाहिए, बिल्कुल डेमोक्रेटिक राइट होना चाहिए। सो दिस इज योर राइट। और जैसे आपने बताया सर मैडम, जैसे नेचुरल राइट्स जो है, अगर कोई लॉ कुछ लॉ में कुछ फंस गए हैं, जैसे मान लीजिए पारिवारिक तो होता ही है कभी, तो उसमें अगर फंस गए हैं तब उसको देखा जाएगा मैडम। यही तो जैसे अगर हम पारिवारिक रूप से बात कर रहे हैं, तो मैंने जैसे शुरुआती कही कि हर चीज जो है वो ह्यूमन राइट नहीं है, कुछ लीगल राइट हैं, कुछ मॉरल राइट हैं, कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हैं, कुछ फंडामेंटल राइट हैं, अलग अलग तरीके के राइट्स हैं। ह्यूमन राइट्स वो राइट्स हैं जो व्यक्ति को अपनी गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए आवश्यक है, जो व्यक्ति को अपनी सोसाइटी में प्रेजेंस के लिए आवश्यक है, जो व्यक्ति को व्यक्ति बनाने के लिए आवश्यक है। सबसे अच्छी बात कही आपने कि बोलने का अधिकार, तो ये तो सबसे पहला अधिकार है। मैंने आपको बोला स्पीच एंड एक्सप्रेशन हमारा राइट है, ये ह्यूमन राइट है, मिला हुआ है। इसके साथ साथ हमें और क्या चाहिए समाज में? जिस समाज में हम रह रहे हैं वहाँ विभिन्न तरीके के लोग रह रहे हैं, विभिन्नताएं हैं, बहुत सारी इनइक्वालिटीज हैं या नहीं है, तो हमें कहीं ना कहीं समानता भी चाहिए। मैडम इक्वलिटी का बात तो मैं बता रहा हूँ आपको, आपसे भी मैंने सुना है, मगर अभी जो माहौल है, अभी कुछ सही बोलने के लिए जाएंगे तो प्रॉब्लम हो जाता है, वहीं पे इनइक्वलिटी हो जाता है। इक्वल तो रहता ही नहीं है, जो ठीक बात हम बोलते हैं, जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल देते हैं, अभी हम लोग लोकैलिटी में वो कूड़ा लेने के लिए आता है, मगर बहुत सारा आदमी है वो कूड़ा उसमें फेंकेगा नहीं, अगर हम बोलने के लिए जाएंगे तो वो दौरा चला आता है। अभी उसके पास लीगल राइट है नहीं, उसके पास ये है सिविल राइट। आप अपने आसपास के लोगों में किसी तरीके का नॉइसेंस नहीं करेंगे क्रिएट, किसी तरीके का पोल्यूशन नहीं करेंगे। एनवायरमेंटल राइट्स क्या हैं? क्योंकि साफ सफाई करना हेल्थ एंड हाइजीन से रिलेटेड राइट है, ये आपका एक ह्यूमन राइट है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये देखना है कि जो मैं आपको बताने वाली थी, इसमें खैर हम डिस्कशन में आ गए हैं, नो प्रॉब्लम, कि ये जो डिक्लेरेशंस हैं ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन, ये अपने आप में बाइंडिंग फोर्स नहीं रखते, नंबर वन, बिकॉज दीज आर दी डिक्लेरेशंस, केवल घोषणाएं हैं ये। लेकिन जब 1948 में इसकी घोषणा की गई, उसी समय से एक शुरुआत, एक मांग की गई, एक डिमांड की गई दैट दीज राइट्स शुड बी बाइंडिंग, ये बाइंडिंग नेचर के होने चाहिए। और उसके लिए फिर बाद में कुछ इंटरनेशनल लेवल पर यूनाइटेड नेशंस ने ही कुछ कन्वेंशंस और कुछ कवनेंट्स दिए, जो सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स से रिलेटेड थे, जो इकोनॉमिक, कल्चरल एंड एजुकेशन राइट्स से कंसर्न थे। साथ ही साथ फिर कुछ स्पेसिफिक राइट्स भी आए, कम्युनिटी राइट्स आए, ग्रुप राइट्स आए, जिसको कि एनवायरमेंट कॉन्शियसनेस के साथ जोड़ा गया, जिसको कि करप्शन एंड डेवलपमेंट के साथ जोड़ा गया, वो राइट्स आए। उसके बाद वेमेन स्पेसिफिक राइट, चाइल्ड स्पेसिफिक राइट, डिसेबल्ड, सीनियर सिटीजन, अलग अलग मुद्दों पे पूरे जो राइट्स आए इंटरनेशनल लेवल पे, वो बाइंडिंग नेचर के थे। लेकिन उसके साथ कंडीशन क्या थी कि अगर जो कंट्री है, स्टेट, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे कंट्री को, नेशन को स्टेट कहा जाता है, स्टेट पार्टी, तो अगर स्टेट पार्टी ने उसको सिग्नेचर किया है, उसको रेटिफाई किया है, तभी वो बाइंडिंग होगा, अदरवाइज वो बाइंडिंग नहीं होंगे। तो इंडिया ने काफी चीजों को उस पर सिग्नेचर किया है, काफी जो हमारे इंटरनेशनल लेवल पे ट्रीटीज हैं या कन्वेंशन हैं उसकी इंडिया पार्टी है, और यहाँ पर उस तरीके से कानून भी बनाए जा रहे हैं उस इंटरनेशनल लेवल पे, जो भी चीजें थी। जहाँ तक आपने ये बात करी कि आप कुछ बोल रहे हैं, तो हमारे यहाँ जो संविधान में हमें जो बोलने का अधिकार मिला है, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, ये एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट मीन्स कि आपको इस राइट के ऊपर कोई कंडीशन जुड़ी हुई है, कोई रेस्ट्रिक्शन लगी हुई है, और सबसे ज्यादा रेस्ट्रिक्शन स्पीच एंड एक्सप्रेशन पर ही है। फॉर एग्जाम्पल, आप ऐसा कुछ नहीं बोल सकते जिससे दूसरे की मानहानि हो, डिफेमेशन हो। आप ऐसा कुछ नहीं बोल सकते जिससे कि हमारी सॉवरेंटी खतरे में पड़े, जिससे हमारी स्टेट की सिक्योरिटी खतरे में पड़े। आप ऐसा कोई चीज नहीं बोल सकते जिससे कि वो इंसाइट हो जाए या प्रवोक हो जाए कोई दूसरा व्यक्ति, जिससे कि वो कोई अपराध कर बैठे। आप डिसेंसी या मोरालिटी, जो हमारी है नैतिकता है या डिसेंसी है,
ऐसी कोई अश्लील चीजें हैं उसको आप नहीं बोल सकते, तो ये और कोर्ट के अगेंस्ट में, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, कोर्ट के अगेंस्ट में ऐसा कुछ नहीं बोल सकते जो उसकी कंटेम्प्ट हो जाए, उसकी निंदा हो जाए। तो स्पीच एंड एक्सप्रेशन है, आप बोल सकते हैं, जहां पर आपको बोलने का अधिकार है बोल सकते हैं, लेकिन इन चीजों को भी ध्यान में रख के बोलना पड़ेगा। तो जहां आप सफाई की बात करवा रहे हैं कि आप वो कूड़ा डाल रहे हैं या क्या डाल रहे हैं, तो दीज आर देयर योर राइट ऑल्सो एंड देयर राइट ऑल्सो, योर राइट रिलेटेड टू हेल्थ एंड हाइजीन, की अगर आसपास कूड़ा बिखरा हुआ है तो आपकी हेल्थ उससे इफेक्ट होती है, आपकी हाइजीन उससे इफेक्ट होती है। लेकिन अगर हम अपने संविधान में उठा के देखें उसको, तो हमारे संविधान में राइट टू हेल्थ इज नॉट ए डायरेक्ट फंडामेंटल राइट, डायरेक्टली लिखा हुआ फंडामेंटल राइट नहीं है। केवल सुप्रीम कोर्ट ने कुछ केस के द्वारा उसको इंटरप्रेट किया कि राइट टू लाइफ का पार्ट होता है राइट टू हेल्थ, कि हमारे जो जीवन की अधिकार है, हमारे जो लिबर्टी स्वतंत्रता है, जीने की स्वतंत्रता है, उसके अधिकार के साथ राइट टू हेल्थ भी जुड़ा हुआ है। तो ऐसी स्थिति में अगर कुछ हो रहा है, यू कैन फाइल ए कंप्लेंट ऑल्सो, आप कंप्लेंट कर सकते हैं। अगर आप म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में आते हैं, म्यूनिसिपैलिटी एरिया में आते हैं, तो आप बात कर सकते हैं उससे। और इस तरीके की जो चीजें हैं जो हो रही हैं इंडिया में खास करके, इनको हम बहुत हल्के में लेते हैं। यही चीज अगर दूसरे देश में होती, खास करके अगर हम इंग्लैंड की बात करें, तो वहां पे एक लॉ ऑफ टॉर्ट्स, जो कहते हैं लॉ ऑफ रॉन्ग्स, अपकृत्य का जो कानून है, वो वहां से शुरू हुआ। हमारे यहाँ भी उसको फॉलो किया जाता था, लेकिन पूरी तरीके से नहीं। वहां तो अगर कोई ये पानी का बॉटल, पानी का ग्लास लेके इस तरीके से अगर दिखा भी दे, तो ये भी अपने आप में एक सिविल रॉन्ग हो जाता है। यहाँ तो लोग मार के चले भी जाएं, तब भी कोई उसके लिए आगे कानून के उसमें आगे नहीं बढ़ता है। तो देर इज अ डिफरेंस ऑफ ओरिएंटेशन, देर इज अ डिफरेंस ऑफ द सोसाइटल कल्चर, देर इज अ डिफरेंस ऑफ मेनी थिंग्स, सो दैट वी नो दैट वी हैव द राइट्स, बट विल नॉट गो टू सीक द रेमेडी फॉर द वायलेशन ऑफ दीज राइट्स। जबकि एक बहुत अच्छी बात जो हमारे संविधान के साथ जुड़ी हुई है वो ये है कि हमको न सिर्फ अधिकार दिए गए हैं, बल्कि अधिकारों के उल्लंघन के लिए हमें कोर्ट में जाने का अधिकार भी एक अधिकार है, फंडामेंटल राइट, राइट टू मूव टू द कोर्ट ऑफ लॉ फॉर वायलेशन ऑफ एनी ऑफ द फंडामेंटल राइट इज ऑल्सो ए फंडामेंटल राइट, जो और दोषों के कानून संविधानों में नहीं मिला हुआ है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज जो मिलना है वो भी हमारा एक फंडामेंटल राइट है। तो इस तरीके की चीजें हैं, तो वी हैव टू बी वेरी वेरी कॉशियस, वी हैव टू बी एक जागरूक अवेयर ऑल्सो, एक जागरूक नागरिक की तरीके से, कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप उसके खिलाफ कंप्लेंट कर सकते हैं, अथॉरिटीज आर देयर। अगर इस तरीके की चीजें हैं, यू कैन ऑलवेज फाइल द कंप्लेंट। अगर किसी आप सोसाइटी में रह रहे हैं, सोसाइटी का कोई आपकी वो होगी, कोई सोसाइटी के आपके प्रेसिडेंट, चेयरमैन, व्हाटएवर जो भी हो सकते हैं वो हो सकते हैं, आप म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में रह रहे हैं तो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन उसमें हो सकते हैं। आमने सामने लड़ाई झगड़ा, दैट इज नॉट गुड, नॉट टू टेक द लॉ इन योर ओन हैंड्स, कि आमने सामने आ जाएं और इस तरीके से एक अनसिविक मैनर में, क्योंकि कुछ सिविक ड्यूटीज भी हैं हमारी, तो अगर उनके खिलाफ जाके अगर हम इस तरीके की कोई चीजें करते हैं अपने लेवल से, तो वो अपने आप में गलत है। अगर दूसरा कर रहा है आप उसको मना कर सकते हैं, आप उसको समझा सकते हैं, अगर नहीं समझ रहा है देन रेमेडीज आर ऑलवेज देयर, देयर इज नथिंग लाइक विच इज नॉट हैविंग द रेमेडी। हमारे लॉ में एक कहावत भी है, उबी जस इबी रेमेडियम, जहां लॉ है वहां पर रेमेडी भी है, जहां कहीं कोई बुराई हो रही है वहां उसकी रेमेडी है। कोर्ट आपको ये कह के नहीं छोड़ सकता कि ऐसा कोई लॉ नहीं है, हम आपको रेमेडी नहीं दे सकते हैं, रेमेडी मिलती है। बट द थिंग इज दैट in such big population with the small courts having limited number of the judges, there is piling of cases ka, wahan pe itne cases pending hain ki jo main issues hain, jo main mudde hain, us tak hum log pahunch hi nahi pate hain, aur jo bade celebrity cases hain, high fi cases hain, kahin na kahin unko preference diya jata hai, unke cases jaldi decide ho jate hain। So there are different things which we all know being in the system, but so far as your problem is concerned, one thing is clear, we all have the human rights, we all have the fundamental rights being the citizens of the country, we have also the remedy to move the court, but the point is that how do you get that remedy, how much you are aware about that remedy, how much you know about that remedy and where to go, that is the only thing।
without going into manhandling, you may put in a complaint against the person concerned, then see what happens. Thank you. Simple wala comparison.